कि अब शाम हो गई है, 5 बज चुके हैं और यहाँ कोई भी जंगली जानवर मिल सकता है। तो इससे बचने के लिए अब हम यहाँ से निकलते हैं। रास्ता बहुत ही ख़तरनाक है आगे, इसको पार करना होगा। तो देखते हैं। और स्नान बहुत ही अच्छा हुआ। तो फाइनली अब हम यहाँ से चलते हैं। ये कुंड स्नान हो गया है। अब देखते हैं। रास्ता तो बहुत ख़राब है लेकिन हम देखते हैं। और ये यहाँ से ऐसे चलना है अपने को। एक मिनट, नीचे से